सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। तो आज के इस व्लॉग में आई एम सो रियली एक्साइटेड टू टेल यू दैट द वन थिंग कि हम लोगों का जो मॉडिफिकेशन है क्लासिक 350 पे, तो वो ऑलमोस्ट पूरा रेडी हो चुका है। तो अभी खाली हम लोग फोकस कर रहे हैं कि मोटो व्लॉग हमारा जल्दी से जल्दी हो जाए। तो कैमरा का जो मेरा वाटरप्रूफ केस है वो सब कुछ रेडी हो चुका है, वो हम लोगों ने कर लिया है। बस अभी थोड़ा सा माइक का प्रॉब्लम आ रहा था, तो माइक का हमने इसके पहले जो वीडियो बनाया था, जो ब्लूटूथ माइक हम लोगों ने तैयार किया था, उसका लिंक यहाँ पे आ रहा होगा आपको। तो ये आप जाके देख सकते हो कि हम लोगों ने किस टाइप से वो ब्लूटूथ का माइक बनाया था। तो वो भी प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा है हमारे मोटो ब्लॉग के लिए। तो मैंने थोड़ा सा विंड नॉइज़ आ रहा था, अभी आप वीडियो जाकर देख सकते हो। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे हैं माइक टेस्टिंग के लिए। तो मैंने फाइनली अपना मोटो ब्लॉग जो है, जो सेटअप है, वो कंप्लीट कर लिया है पूरा का पूरा। तो माइक भी हम लोगों ने इसके ऊपर इंस्टॉल कर दिया है हमारे हेलमेट के अंदर। तो स्टिल वही प्रॉब्लम हम लोगों को फेस करना पड़ रहा है, जो कि हम लोगों ने हमारे मोबाइल के अंदर जो रिकॉर्डर है ऑडियो का, उसके अंदर ही हम लोगों को माइक का रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा पूरा का पूरा। सो देखते हैं हम लोग कि किस टाइप से इसका ऑडियो का जो आउटपुट है वो देता है। तो मोबाइल जो कैमरा के अंदर है, तो कैमरा के अंदर तो ये पॉसिबल ही नहीं हो पा रहा है। Insta360 कैमरा के अंदर जो यही एक बहुत बड़ी दिक्कत है कि इसके अंदर आप लोगों को एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट नहीं दिया जाता। सो दैट्स द मेजर प्रॉब्लम। तो देखते हैं हम लोग, अभी ये टेस्ट राइड पर निकले, काफ़ी अच्छा मौसम है। होप आप लोग सब कुछ देख पा रहे होंगे। थोड़ा क्लाउडी वेदर है, बारिश के थोड़े से चांसेस है। उसके पहले मुझे घर जाना पड़ेगा वरना मैं भीग जाऊंगा। सो देखते हैं आगे का ब्लॉग कैसा होगा। कैमरा भी मस्त सेटअप हो चुका है। कैमरा का जो अभी मोटो व्लॉग है फर्स्ट, तो हम लोग जल्द ही इसको रिसेंटली हम अपलोड कर देंगे हमारे चैनल पे। ऐसा भी हो सकता है कि मैंने जो इसके ऊपर CV2 3.5 mm का ऑडियो का जो जैक लगाया है, वो उसके ऊपर भी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो मुझे होपफुली ओरिजिनल लेना पड़ेगा वन प्लस का, जो वन प्लस की शॉप में मुझे मिलेगा। सो देखते हैं अभी ट्राई करके, अगर होता है तो ठीक है, नहीं तो कुछ अलग जुगाड़ लगाना पड़ेगा। प्रॉब्लम तो आ ही रहा है। तो हेलमेट के अंदर तो काफ़ी मुझे विंड नॉइज़ सुनाई दे रहा है। तो इसके अंदर हो नहीं होना चाहिए इतना बड़ी जब। तो जैसे कि आप लोगों ने ये वीडियो में देखा कि किस टाइप से ये पूरा विंड नॉइज़ आ रहा था हेलमेट के अंदर, तो काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा था। तो अगर इतना अच्छा आप लोगों ने सेटअप कर लिया है, कैमरा वगैरह सब रेडी कर लिया है, बाइक अच्छे से मॉडिफाइड कर लिया है, और उसके बाद में भी अगर आप लोगों का विंड नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा होगा माइक में, माइक अच्छा वर्क नहीं कर रहा होगा, ऑडियो का रिस्पॉन्स अच्छा नहीं होगा, तो मोटो व्लॉग में कोई मज़ा नहीं है। तो उसके लिए हम लोगों ने एक ये प्रोडक्ट मेरा आ चुका है अभी, तो इसका भी हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे। तो इसके अंदर क्या है वो देखते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हो, ये डेड कैट मैंने माइक के ऊपर लगा दिया है। तो इसके पहले का जो वॉइस मैंने रिकॉर्ड किया था वो नॉर्मल माइक से किया था। तो अभी हम लोगों ने इसके ऊपर डेड कैट लगा दिया है। तो आप लोग मेरा वॉइस सुन ही रहे होगे, इससे मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो देखते हैं हम लोग इसको हेलमेट में इंस्टॉल करके, तो और एक टेस्ट राइड लेके आएंगे। तो आगे का वीडियो आप लोग देखिए। जैसे ही मैंने अभी निकल ही रहा था, ये पूरा हेलमेट है हम लोगों का, ये माइक है। तो हम लोग जैसे ही मैं अभी टेस्ट के लिए जाने वाला था, तो एक अचानक से ये पार्सल आ चुका है हमारा। तो इसको भी अभी हम लोग अनबॉक्स करेंगे। तो इसके अंदर भी हम लोगों का जो मैंने वन प्लस का जो ऑर्डर किया था 3.5 का ऑडियो जैक, तो वो है इसके अंदर। तो देखते हैं इसका अनबॉक्सिंग। ये वन प्लस का मेरा 3.5 का जो कनेक्टर है, C टाइप टू 3.5 का कनेक्टर, तो ये भी आ चुका है। तो हम लोग इसको भी साथ में लेंगे। और इसको अभी जो मैं नॉर्मल वाले से कर रहा था, ये जो मार्केट से मैंने ख़रीदा था, तो ये 100 रुपीज़ का कुछ तो था, ये मुझे 390 रुपीज़ में पड़ा, मतलब नियर अबाउट 400 रुपये। तो अभी हम लोग इसको भी इंस्टॉल करेंगे और इसके ऊपर अपना वॉइस रिकॉर्ड करके देखेंगे। सो अच्छी बात है। तो ये और इसके साथ में ये जो डेड कैट है ये, तो ये दोनों लगा के हम लोग अपना वॉइस रिकॉर्ड करके देखेंगे। तो देखते आगे के वीडियो में, आप लोग देखिए। सो बैक टू वर्क गाइज। तो अभी
मैंने पैडिंग के अंदर थोड़ा सा अंदर जो हमारा फोम होता है उसके अंदर मैंने डेड कैट लगा के अपने माइक को उसके अंदर लगा दिया है। अभी मेरी स्पीड है नियर अबाउट 40, तो मुझे चेक करना पड़ेगा आगे जाके फुटेज पूरा का पूरा। इसके पहले का मैंने फुटेज चेक किया तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा और विंड नॉइज़ आ ही रहा है, तो अभी इसका मुझे सोल्यूशन मिल नहीं रहा है। तो क्या करूँ मैं अभी? नियर अबाउट मैंने इसके ऊपर मैक्सिमम 10 तो वीडियो अभी तक मैंने इसके फुटेज चेक कर लिए होंगे, तभी भी हमारा इशू है, ये सॉल्व हो नहीं रहा है। डेड कैट भी लगा लिया, उसके ऊपर स्पंज भी लगा दिया, कॉटन भी लगा के देखा, बहुत सारे भी फंडे अपना दिए, वाइज़र भी मेरा क्लोज होता है, तभी भी मुझे ये इशू फेस करना पड़ रहा है जो विंड नॉइज़ का है। अभी थोड़ा सा 50 है ना वो गाड़ी लेके जाता हूँ, तो अभी देखते हैं। तो इतना ज़्यादा नॉइज़ पता नहीं किस बात का आ रहा है, तो माइक के अंदर अभी मैंने पैडिंग के अंदर लगा दिया है हेलमेट के लेफ़्ट साइड में। सो हेलो गाइज़, हम लोगों ने अभी लास्ट वाला जो अभी वीडियो आप लोगों ने देखा, तो इस टाइप से हम लोगों ने ये टेस्ट किया। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि विंड नॉइज़ का क्या डिफरेंस आया। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर देना। सी यू इन नेक्स्ट ब्लॉग।